मर्सिडीज़ गाड़ी है, गाड़ी ना ही स्विच ऑन कर रही है और ना ही क्रंक कर रही है। तो इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ ये शो करवाऊंगा कि इसके जो फ्यूज़ लगे हैं वो किस किस जगह पे हैं, उसकी लोकेशन कहाँ पे है। तो ये क्रंक नहीं कर रही, इसकी वीडियो मैं एक डिटेल से बनाऊंगा। एक फ्यूज़ यहाँ पे लगा हुआ है, फ्यूज़ बॉक्स हमारा स्टीयरिंग के बिल्कुल साथ। एक फ्यूज़ बॉक्स हमारा बड़ा वाला यहाँ पे लगा हुआ है जहाँ पे इसका ब्रेक सिलेंडर होता है। और एक फ्यूज़ बॉक्स लगा हुआ है बैटरी के बिल्कुल सामने, यहाँ पे मिलेगा। और एक फ्यूज़ बॉक्स लगा हुआ है हमारा पीछे वाली साइड पे, जो अक्सर भाइयों को नहीं पता चलता कि पीछे वाली साइड पे भी इसके फ्यूज़ होते हैं। यहाँ से ये कवर निकालेंगे, नीचे वाली साइड पे आपको मिलेगा फ्यूज़ बॉक्स, नहीं आएगी ना ये वाला। तो वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।